ये देखिए रात के बजने वाले हैं 4। आजकल नींद को पता नहीं क्या हो गया है। और ऊपर से अब आवाज़ें सुनिए। ये जिब्रान की स्नोरिंग, मतलब कि आँख लगने लगती है और इन्हें खर्राटों की आवाज़ खुल जाती है। सुने, करीब से सुने, आप लोग भी सुने, मेरे साथ साथ आप भी सुने। अच्छा, जैसे करीब लेके जाती हूँ ना मोबाइल, वैसे ही आवाज़ बंद हो जाती है। 3 दिन से इतनी ज़्यादा खर्राटे ले रहे ना। सर्दियों में तो मेरे ख्याल में ज़्यादा आवाज़ें गूंजती हुई हैं, और जैसे मैं वीडियो बनाने के लिए मोबाइल ऑन करती हूँ वैसे ही आवाज़ बंद। अच्छा, हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? कौन है मेरी तरह जो ब्लैंकेट एक दफ़ा फोल्ड कर दे तो वापस उड़ता नहीं है, चाहे जितनी सर्दी लगे। मेरे पैर बर्फ़ हो रहे हैं, लेकिन मैं इसको नहीं उड़ूंगी। बहुत ज़्यादा लगेगी तो पैर अंदर चले जाएंगे मेरे। मुझसे जो है ना वैसे लेटा नहीं जाता। एक बार जैसे दिन का टाइम है, तो काम आप है ना, लोगों के मुझसे साथ भी ब्लैंकेट ओढ़ ऐसा के मैं है लेट क्या, तो जाऊं, बताइएगा नहीं, ज़रूर मुझे बहुत मुझे। उलझन लगती और है। कौन कौन मेरी तरह ब्लैंकेट फोल्ड करने के बाद नहीं उड़ता है। देखिए यहाँ पर दूध बॉयल हो रहा है, और हमेशा मेरे साथ यही होता है। बहुत अफसर्दगी से मुझे बताना पड़ रहा है। मैं जब कोशिश करती हूँ कुछ मंगवाने की, वैसे तो आप लोगों को पता है मैं डाइट की वजह से कुछ नहीं खाती, उल्टी सीधी चीज़ें। आज मेरा इतना दिल कर रहा था आइसक्रीम खाने का, अब यहाँ पर जो है ना वो सब कोविड की वजह से सब बंद हो जाता है, बट फूड पांडा पे मिल रहा होता है। लेकिन उनके पास टाइम था कि इतनी देर में मंगवा लें, लेकिन हुआ ये कि किसी तौर पर ऑर्डर नहीं जा रहा था, और जब जाने लगा तो उनकी शॉप बंद हो गई। उनकी क्या, मेजॉरिटी जिसकी शॉप्स थी वो बंद होना शुरू हो गई। और हमेशा यही होता है कि मेरा एंड होता है यहाँ पर आकर। यानी कि फूड पांडा वाले चाहते हैं मैं ख़ुद से मेहनत करके खाऊं, बना बना या ना खाऊं। तो मुझे मीठे की क्रेविंग हो रही थी, मैंने कुल्फ़ा आइसक्रीम मंगवा रही थी। मैंने कहा थोड़ी सी मैं खाऊंगी, बाकी जिब्रान को खिला दूंगी, मेरी क्रेविंग जो है ना वो पूरी हो जाएगी, मैं 1-2 बाइट्स ले लूँगी। ये तो थोड़ी थोड़ी क्लिप्स मैंने छोड़ दी। मैंने कहा आवाज़ ऐसी हो रही है, आप लोग परेशान ना हो जाए, मतलब इतनी ख़तरनाक आवाज़ें आपको बुरी बुरी सी ना लगे। तो खैर मुझे ज़रूर बताइएगा। खर्राटे तो मेरे ख्याल में हर घर में ऐसे मर्द पाए जाते होंगे, किसी न किसी घर में एक बंदा ऐसा पाया जाता है। तो खैर पहले तो बहुत ज़्यादा जिब्रान लेते थे, और सर्दियों में ज़्यादा ही होता है। अब तो काफ़ी हद तक कमी आ चुकी है, और यहाँ मेरा मज़ेदार सा जो है ना मीठा रेडी हो गया था, बहुत ही कम शुगर में। बल्कि जिब्रान मुझसे कहने लगे कि ये मीठी है भी कि नहीं। तो खैर यहाँ पर मैं जा रही थी अपने सिस्टर के घर। ये है सैटरडे जो भी हमारा गुजरा है। तो बस मैं तैयार वगैरह हो गई थी और मैं जा रही थी अम्मी के साथ। जिब्रान को थोड़ा लेट आना था, और यहाँ मैंने बनाया था चिकन अंगारा, जिसकी रेसिपी इंशाल्लाह ताला आने वाली है, और बहुत अच्छा बना था। तो मैंने कहा इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। और मैं लेके जा रही थी सिस्टर के घर का, हमारा प्लान था, फिर कैंसिल हो गया, लेकिन फिर बन गया। उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, बहुत तबीयत ख़राब थी मेरी सिस्टर की, उनका बीपी बहुत ज़्यादा हाई चल रहा था, तो इसलिए मैं बना कर ले गई थी। और यहाँ पर खिदमतें हो रही थी, जैसे आप देख सकते हैं। मेरी भाभी भी आई थी, और यहाँ है मेरी बड़ी सिस्टर, सबसे बड़ी सिस्टर मेरी, जो लेटी हुई थी। उनके सर में बहुत शदीद दर्द था, उनका बीपी थोड़ा सा हाई हो रहा था। तो यहाँ पर उन्होंने दुआएं देनी शुरू कर दी, तो मेरी भाभी की स्पीड भी तेज़ हो गई हाथों की। तो वो मना कर रही थी, लेकिन जब उन्होंने देखा वीडियो बन रही है तो जल्दी जल्दी मैंने लोगों के साथ साथ स्पीड में भी इजाफा हो गया था। तो खैर वो मना कर रही थी, लेकिन मेरी भाभी ने कहा कोई बात नहीं ना, मैं दबा देती हूँ। अच्छा, तुम सिस्टर को थोड़ा आराम मिला तो वो सो भी गई। तो अच्छी बात है भाई, ऐसे ही होना चाहिए। हम नंदे और भाभी हम ऐसे ही हैं, मतलब नंदों और भावजों वाला कोई हिसाब किताब नहीं है। मेरे ससुराल में भी ऐसा नहीं है, और अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी के घर भी ऐसा नहीं है। और यहाँ पर ये कौरमा मेरी अम्मी के साथ जो सिस्टर होती है वो बना के लेके गई थी, और ये मैंने बनाई थी चिकन अंगारा, जो कि एंड हो चुका है। और यहाँ पर आलू गोश्त भी था बीफ का, क्योंकि मेरे बहनोई जो है सबसे बड़े वो चिकन नहीं खाते, तो सिस्टर ने वो बनाया हुआ था। और ये था मेरी खाने की प्लेट, और काफ़ी लेट जिब्रान आए थे, 9:30-10 बजे, तो मैंने तब खाया था। सफाई करने के बाद जब घर से जाओ, घर आए तो ऐसे ऐसे मिले। क्या सीखा 8 सालों में? शौहर वो जो घर गंदा करे, अच्छा। और बीवी वो जो घर साफ करे। अच्छा,
जी, तो यहाँ आपने जिब्रान का स्पेशल मैसेज सुन लिया। ये आज का मैसेज नहीं है, ये सदा से मुझे यही बोलते हैं हमेशा से, कि तुम्हारा काम है सफाई करना और मेरा काम है गंदा करना। तो खैर, और यहाँ पर मैंने कहा चलो रिकॉर्ड कर लें। जी, तो बस ये है संडे की दोपहर का टाइम था और मैं जा रही थी अम्मी के घर पर, और मेरी पुप्पी आ रही थी, अम्मी को देखने नहीं आ सकी थी, उनकी मेरी कज़न भी आई हुई थी, तो वो लोग आ रहे थे ना। तो बस रात में मैं सिस्टर के घर से आई थी, तो मैंने कस्टर्ड रात में ही बना लिया था, फूड ट्रैफल। और बस यहाँ हम निकले थे, रोटियां वगैरह लेनी थी और फिर अम्मी के घर जाना था। और सर्दियों में जो है वो दोपहर में निकलना बड़ा अच्छा लगता है और बड़े मज़े का मौसम हो रहा था। ऐसे तो अब गर्मियों में निकले तो इतनी तपिश होती है कि सारा मूड तहस नहस हो जाता है, और अभी दिल कर रहा था बस धूप में ही रहो। और यहाँ पर बस मैं जो हूँ यहाँ पर आ गई थी अम्मी के घर और खाना वगैरह लग गया था। मैंने तो खैर आकर फ़ौरन खाना खा लिया था, क्योंकि वो जिब्रान के मामू की डेथ हो गई थी अचानक ही, तो हमें वहाँ जाना था। संडे को ही हुई है, तो बस फिर मैं तो उन लोगों के आने से पहले खाना खाकर और जिब्रान और मैं निकल गए थे उनके आने के बाद निकले थे। और उसके बाद ये वापसी पर मैं जिब्रान से 2-3 दिन से बोल रही थी शकरकंदी मुझे खाने का दिल कर रहा है, लेकिन इस दिन मूड नहीं था, बस जिब्रान ने ले लिया। और यहाँ पर ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, टेस्ट ही नहीं था, कुछ फीका फीका सा था, बिल्कुल टेस्टलेस थी, और लग रहा था जितना भी नमक उसके पास था उसने सब इसमें डाल दिया। तो खैर आप लोग बताइएगा, आप लोगों को पसंद है शकरकंदी? मुझे कोई बहुत नहीं पसंद, बस दिल कर रहा था देखकर। और यहाँ पर ये कपड़े मेरे सर्दियों के, जो कि इस थैले की तरह थैला हो चुके हैं, और ये सब मैंने भी ऑल्टर करवाया अपनी जेठानी से, तो उसी के लिए मैंने निकाले थे। तो खैर अब तो ऑल्टर हो गए हैं सारी शर्ट्स वगैरह। बस जी, अपने व्लॉग का करूँगी यहीं पर एंड। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और साथ साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो वो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और जी, मिलूँगी इंशाल्लाह ताला अपने नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।